मंडी लग गई। अबे जल्दी बोल, कल सुबह जानवर लेने भी जाना है। गली बंद होती है तुम्हारी? हाँ सबकी होती है, हमारी नहीं होती यार। माजिद भाई की गाय भाग गई। चांद रात की पूरी रात जागेंगे, जानवरों के साथ घूमेंगे फिरेंगे, ऐश करेंगे, मजा ही मजा होगा। माजिद, माजिद, देख तेरा भाई जानवर लेकर आ गया। ये इतना सस्ता कहाँ से लिया है? मुझे गाँव देखने जानी है, मुझे गाँव देखनी है। लेकिन इतना सस्ता जानवर मिलेगा कहाँ से? जानवर के मामले में क्या है, जो जानवर हमें चाहिए वो रेंज में नहीं है, जो रेंज में है वो किसको चाहिए? बेटा एक जमाना था जब हम भी 4-5 मन का जानवर 40,000 में ले आते थे। चले डन हो गया, मिलके जानवर लिया। 70 आप दो, 70 मैं देता हूँ, एक 40 का जानवर आ जाएगा। और बड़े भाई